गुड मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग, एम आई ऑडिबल क्लियरली? यस सर। ओके। सो प्रीवियस क्लास अभी चल ही रहा है क्या? ओके, क्या सर? प्रीवियस क्लास अभी ऑन गोइंग है या ओवर हो गया? हो गया सर, वो हो गया। लेट योर फ्रेंड्स टू ज्वाइन ऑल्सो। यस। Okay, let us start now. So, good morning to you all again. So, in the last class, am I audible? Am I audible? Yes, sir, you are audible. Okay. So, in the last class, we have gone through the basics of the cellular concept. Okay. So today we will okay, so let me just revise that thing in 1 or 2 minutes. Let me share that PDF. Okay, so we have seen the cellular concept and the fundamentals of this cellular concept. So here we have seen that there are neighboring cells, and the frequency planning or the frequency reuse concept was used for different clusters. As we have seen in the last class, that there are different clusters, and each cluster will consist of some definite number of cells. And there is a concept of frequency reuse where the same frequency was used for the cells, or the same range of frequencies were used for the co-channel cells. So these are the co-channel cells as A and this A. So there is a rule for getting or for finding the co-channel cells, which we can see here. Okay, so we have seen all these things, that why hexagonal. And yes, yesterday we have seen the form of the formula of the capacity of the system, where M is the total number of replication, मतलब total जो replication है, मतलब same type of clusters. K is the number of channels per cell, and N is the cluster size. Cluster size means number of cells per cluster. So it is a measure of capacity. Yes. Next we have seen
the frequency reuse factor, where it is defined as 1 by n, because as there are n number of cells, and in this n number of cells, the total channels are getting divided. Okay, so the geometry of action is such that the number of cells per cluster n can only have values which satisfies the equation this. Okay, so here is the equation where I and j are integers, non-negative integers. Okay, now here is a point that to find the nearest co-channel neighbor, a particular of a particular cell, one can do the following. So what we can do, we can see that move I cells along any chain of hexagons and then turn 60 degree counterclockwise and move J cells. Okay, so I and J are some definite, so let us put here I is equal to 2 and J is equal to 1. So when we are putting this, what is the value of n here? I is equal to 2, that is okay, so it is 2 square plus I into J plus J square. Okay, so what we are getting here? Now 4 plus 3, sorry, 4 plus 2 plus 8. Matlab we have 7. Okay, so what I am going to show you here, that किस तरीके से हम फाइंड कर सकते हैं को चैनल नेबर को. को चैनल नेबर मतलब, को चैनल नेबर मीन्स वॉट, वॉट इज मीन बाई को चैनल नेबर, कैन एनीबडी टेल मी वॉट इज मीन बाई को चैनल नेबर? एनीबडी प्लीज, बिकॉज we have yesterday we have discussed co-channel cell. So what is co-channel neighbor? What is co-channel neighbor? So please give your attendance in chat box, all of you, please give your attendance in chat box. In the last classes, I have forgotten to tell you. So please put your attendance in the chat box. Okay. So what is mean by co-channel neighbor? What is mean by co-channel neighbor? कोई बताओ, कुछ तो बताओ, तो मुझे पता कैसे चलेगा कि आप लोग सुन पा रहे हो या नहीं सुन पा रहे हो, मेरी आवाज क्लियरली जा रही है नहीं, हाँ नहीं कुछ. शुभम, शुभम सर, रोहित रोहित यस सर बताओ व्हाट इज को चैनल नेबर? नहीं पता, कल नहीं थे क्लास में? नहीं सर. ओके, तो हर दिन नए नए लोग आओगे तो कैसे होगा? कल जो लोग आए वो लोग आज नहीं आए. ओके शिवांगी, यस सो व्हाट इज को चैनल नेबर और व्हाट इज को चैनल सेल, प्लीज टेल योर फ्रेंड्स.
ओके सर. व्हाट इज को चैनल सेल? सर विच इज हैविंग टू डिफरेंट चैनल्स इन वन. ओके, आपने जो कहा वो पूरी तरह उल्टा हो गया शिवांगी. आपने जो कहा वो पूरी तरह उल्टा हो गया. को चैनल मतलब क्या हुआ? को चैनल इज को चैनल मतलब सेम चैनल्स. हमने जो यहाँ पिक्चर लास्ट डे शो किया था, ओके, इस पिक्चर को देखकर आप लोगों को ज्यादा अंदाजा लग पाएगा दैट इज व्हाट इज को चैनल सेल. सो मैंने कल ये बताया था यहाँ पर जो पूरा ज्योग्राफिकल एरिया है, तो ये पूरा एक बड़ा ज्योग्राफिकल एरिया है. मान लें ये एक बड़ा ज्योग्राफिकल एरिया है और इस एरिया में हमें एंटेना या कम्युनिकेशन करवाना है. सो इस पूरे एरिया को हम क्या किए हैं, सबसे पहले तो सेल्स में डिवाइड किए हैं. सो यू कैन सी हियर दैट अ नंबर ऑफ सेल्स आर प्रेजेंट ओवर हियर. सो दिस टोटल ज्योग्राफिकल रीजन, सो इज दिस ब्लू कलर्ड लाइन इज द ज्योग्राफिकल रीजन. ओके, एंड दिस ज्योग्राफिकल रीजन इज सब डिवाइडेड इंटू पर्टिकुलर सेल्स एंड अ कॉम्बिनेशन ऑफ सेल्स इज नोन एज द क्लस्टर. तो आप जो बोल्ड लाइन में देख पा रहे हो, जो बोल्ड लाइन में आप देख पा रहे हो वो क्या है, इसे हम क्या कहते हैं, एक ये जो बोल्ड लाइन में आप देख पा रहे हो, ठीक है, एक ये बोल्ड लाइन वाला है. ओके, नेक्स्ट जो हम देख पा रहे हैं दूसरा बोल्ड लाइन वाला जो रीजन है वो ये है. सो ये जो डिफरेंट डिफरेंट रीजन्स हैं, दिस रीजन्स आर नोन एज व्हाट, एनीबॉडी प्लीज टेल मी. इन रीजन्स को हम क्या कहते हैं, इन रीजन्स को हम क्या कहते हैं? कोई नहीं बोलोगे, कोई नहीं बोलोगे. सो इन रीजन्स को हम कहते हैं क्लस्टर. क्लस्टर सेल्स से मिलकर बना हुआ होता है. सेल्स से मिलकर जो ज्योग्राफिकल एरिया बनता है या रीजन बनता है उसे हम कहते हैं क्या, क्लस्टर. सो दीज आर दी फोर क्लस्टर्स. ओके, और हर एक क्लस्टर में कितने सेल्स हैं, कोई बताएंगे मुझे, हर एक क्लस्टर में कितने सेल्स हैं? हर एक क्लस्टर में कितने सेल्स हैं? कोई नहीं बताएंगे. सो आई थिंक ऑल ऑफ यू आर बिजी इन सम अदर वर्क ऑल्सो. इज इट इट? सो आप लोग चाहते हो क्या कि मैं 40 मिनट बोल दूं और ऑफ करके चला जाऊं? यही प्लीज रिप्लाई कुछ तो, हाँ या ना कुछ तो बोलो. कोई अभी भी कुछ नहीं. ओके, ठीक है. तो मैं यहाँ बता क्या रहा हूँ, देर इज अ ज्योग्राफिकल रीजन एंड दिस ज्योग्राफिकल रीजन इज डिवाइडेड इनटू सेल्स एंड कलेक्शन ऑफ सेल्स तो क्या कहते हैं, क्लस्टर. ओके, और यहाँ पर सात सेल्स से मिलकर एक क्लस्टर बना हुआ है. ठीक, तो अभी जो मैंने यहाँ पर कहा व्हाट इज को चैनल सेल्स, मैं यहाँ पूछा था को चैनल सेल्स. तो को चैनल सेल्स यहाँ पर आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे दैट
there is a cell A here also in cluster A. मान ली ये cluster 1 है, ये cluster 2 है, ये cluster 3 है और ये cluster 4 है, ठीक है? तो यहाँ चार clusters हैं. इन चार clusters में से cluster A और cluster B, cluster C, cluster मतलब cluster 1, 2, 3, 4 चारों में आप देख पा रहे हो कि यहाँ सेल ए सभी में दिख रहा है, सभी में सेल ए दिख रहा है. तो ये दिस सेल्स आर द सेल्स विच आर नोन एज को चैनल सेल्स एंड द को चैनल सेल्स कंसिस्ट ऑफ सेम टाइप ऑफ और सेम नंबर ऑफ चैनल्स. को चैनल सेल्स, को चैनल सेल्स में क्या होंगे? सेम नंबर ऑफ फ्रीक्वेंसी, यस सेम नंबर ऑफ चैनल्स, सेम नंबर ऑफ चैनल्स एंड लेट इट बी सेम चैनल्स. ओके, सेम चैनल्स एंड दिस इज द कॉन्सेप्ट ऑफ व्हाट? फ्रीक्वेंसी रीयूज. फ्रीक्वेंसी रीयूज मतलब सेम सेट ऑफ फ्रीक्वेंसी जो कि यहाँ यूज हुआ वही सेम सेट ऑफ फ्रीक्वेंसी यहाँ भी इस्तेमाल होगा, यहाँ भी इस्तेमाल होगा और यहाँ भी इस्तेमाल होगा, ठीक है? तो सारे के सारे जो को चैनल सेल्स हैं, ऑल दीज को चैनल्स विल हैव सेम सेट ऑफ फ्रीक्वेंसीज फॉर कम्युनिकेशन, ठीक है? तो यहाँ पर अभी जो बता रहा था मैं कि जो को चैनल सेल्स हैं उनको हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे. सो देयर इज अ रूल और देयर इज अ कन्वेंशन. क्या कन्वेंशन है? कि को चैनल नेबर को पता लगाने का, पता लगाने के लिए टू फाइंड द को चैनल नेबर. को चैनल नेबर का मतलब क्या हुआ? द नेबर्स और द चैन और द सेल्स विच हैव द सेम सेट ऑफ चैनल्स. ओके, सो यहां पर को चैनल इज ए का को चैनल नेबर कौन है? ये वाला ए, ये सेल. तो इस सेल का को चैनल नेबर कौन है? को चैनल नेबर मतलब सेम चैनल नेबर कौन है? ये है इसका पड़ोसी. सेम चैनल वाला पड़ोसी कौन है? ये वाला सेल है और ये वाला सेल भी है. इस सेल ए का को चैनल सेल ये भी है. इस सेल ए का इसका को चैनल सेल ये वाला सेल है. सो दीज आर दी को चैनल नेबर्स. सो को चैनल नेबर्स का मतलब क्या हुआ? द सेल्स विच हैव द सेम चैनल्स. ओके, और सेम चैनल्स फॉर द कम्युनिकेशन. सो यस, हियर को चैनल नेबर अगर पता करना हो तो हम करेंगे क्या? मूव आई सेल्स अलोंग एनी चेन ऑफ हेक्सागॉन्स. जैसे हमें लाइन से यहां पर हमें क्या दिख रहा है? वी विल हैव इस तरीके से हमें यहाँ पर क्या मिलेगा? को चैनल सेल्स कैसे मिलेगा वो हमें यहाँ पर देखना है कि हम आई और जे जो दो वेरिएबल्स दिए गए हैं, जो भी दो वेरिएबल्स दिए गए हैं उन वेरिएबल्स मतलब आई और जे को देखना है. तो मूव आई सेल्स अलोंग एनी चेन. जैसे हमें यहाँ पर ये सेल ए है, सो कोई भी एक चेन लेंगे. कोई भी एक चेन लेने का मतलब क्या है? जैसे मैं बता रहा हूं आप लोगों को कि चेन का मतलब यहां पर क्या है. जैसे ये एक चेन हुआ, यहां से चलना हम शुरू किए. सो अगर एक साइड को हम ले, वन ऑफ द साइड्स को अगर हम अज्यूम करें, तो इस साइड को अगर अज्यूम करेंगे तो हियर वी हैव अ चेन ऑफ द हेक्सागॉन्स. अगर इस साइड को अज्यूम करें तो हियर वी हैव अ चेन ऑफ हेक्सागॉन्स. इस साइड को अज्यूम करें तो हियर वी हैव अ चेन ऑफ हेक्सागॉन्स. सो यहाँ पर यही कहने का मतलब है, मूव आई सेल्स अलोंग एनी चेन ऑफ हेक्सागॉन्स एंड देन टर्न 60 डिग्री काउंटर क्लॉकवाइज.
एंड मूव जे सेल्स. जैसे यहाँ पर जो फॉर्मूला हमने अभी लिखा था, आप सभी ने देखा है कि जो फॉर्मूला हमने यहाँ पर लिखा है, एन इज इक्वल टू आई स्क्वायर प्लस आई जे प्लस जे स्क्वायर. सो यहाँ पर अगर हम आई की वैल्यू 2 और जे की वैल्यू अगर 1 रखें, देन वी विल हैव एन इज इक्वल टू 7, वेयर एन इज वॉट, एन इज द क्लस्टर साइज. यहाँ पर जो एन, ये क्या है, दिस इज द क्लस्टर साइज. ठीक है, और इस 7 क्लस्टर साइज वाला जो सेल था वो हमने यहां देखा इस पिक्चर में. यस, सो यहां पर जो हमने सेल्स देखा, दीज आर दी, दिस इज द एग्जांपल ऑफ I इज इक्वल टू 2 एंड J इज इक्वल टू 1. सो I इज इक्वल टू 2 कहने का मतलब क्या है कि एक ये सेल है, इस सेल के कॉरेस्पॉन्डिंग हम यहाँ पर मूव करें, कितना सेल्स, 2 सेल्स मूव करें. सो I इज इक्वल टू 2, मतलब एक ये सेल और एक ये सेल, I इज इक्वल टू 2 एंड J इज इक्वल टू 1 विथ 60 डिग्री रोटेशन. तो यहाँ पर कोई एक एंगल होगा, बेस्ड ऑन दैट काउंटर क्लॉक वाइज डायरेक्शन में जो एंगल मूव करेंगे वो. ठीक है, सो ये जो एंगल बनेगा मे बी 60 डिग्री एंगल. सो दिस इज, हियर इज द, इट इज द एग्जांपल फॉर आई इज इक्वल टू 2 एंड जे इज इक्वल टू 1. ओके, सो हेंस वी कैन फाइंड द को चैनल नेबर इन दिस वे. अगर इस साइड को अगर हम अज्यूम करें, इस साइड को अगर लें, तो I इज इक्वल टू 2, 2 से लागे बढ़े इधर और 1 से लागे बढ़े इधर. ओके, सो हेंस वी हैव गॉट दी को चैनल सेल. अभी इस पर्टिकुलर सेल के लिए, इसके लिए अगर हम को चैनल देखना चाहें और इस साइड को अगर अज्यूम करें, तो इस साइड को अगर लें, देन वी हैव I इज इक्वल टू 2 एंड J इज इक्वल टू 1. तो यहाँ से भी हमें को चैनल नेबर जो मिल रहा है वो यही वाला सेल मिल रहा है. अगेन इस सेल के लिए देखें, इस पर्टिकुलर सेल के लिए, तो इसके लिए भी हमें जो को चैनल सेल मिल रहा है वो क्या मिल रहा है, यहाँ से चले I इज इक्वल टू 2 एंड J इज इक्वल टू 1, तो ये सेल हमें मिल रहा है. ओके, सो इन दिस वे वी कैन फाइंड आउट दी को चैनल नेबर बाय यूजिंग दिस कन्वेंशन और दिस फार्मूला. ओके, so this is how we can find out the co-channel neighbors. Okay, so now we will move further for channel assignment strategy. Channel को किस तरह से assign किया जाएगा. Okay, so we have seen that the total geographical region divided into cells and the cells are arranged for getting a cluster. Okay, so now we will go through channel assignment strategy, and I am sharing here the PPT for that which I have made yesterday. Okay, so are you able to see the PPT? So here it is, the channel assignment strategy. Are you able to see the PPT? Yes. Okay. So channel assignment, जैसा कि नाम से पता चल रहा है, channel assignment is what? हमने जो total geographical region था, उस पूरे geographical region को हमने different cells में divide तो कर दिया. अब जितने भी channels हैं उसे हमें divide करना है, जो भी चैनल्स हैं उसे हमें डिफरेंट सेल्स में डिवाइड करना है. तो चैनल्स, अगर एक तो तरीका हुआ कि जो भी चैनल्स हमारे पास है, जो भी चैनल्स हमारे पास है, उस पर्टिकुलर चैनल को हम क्या करें, जस्ट वेट फॉर अ मिनट. सेटिंग, आई एम सेटिंग इट टू अ फुल स्क्रीन. So whether it is, okay, so I think if it is the text is clear, then I think I do not need to
do the full screen. Is the test clear? Is the test of PPT is clear? Yes, sir. Okay. So, पहले हमने क्या देखा कि we have some channels and the channels are getting distributed to different cells. So, एक तो तरीका हुआ कि अगर हमारे पास 100 channels है, okay, हमारे पास 100 channels है और number of cells अगर हमारे पास 20 है, तो हम क्या करें, इस पूरे सेल को डिवाइड कर दें, यानी कि 100 बाय 20 करेंगे तो हमारे पास कितना मिलेगा, 5 चैनल्स पर सेल, है ना, 5 चैनल्स पर सेल मिलेगा. सो ये तो हुआ कि हमने एक फिक्स्ड एलोकेशन कर दिया, बट देयर इज अ रिक्वायरमेंट व्हेन हो सकता है कि किसी एक पर्टिकुलर रीजन में ज्यादा नंबर ऑफ यूजर्स हो, मोबाइल यूजर्स, और एक दूसरे रीजन में नंबर ऑफ यूजर्स काफी कम हो. सो इन दैट केस देयर इज अनदर, जहां पर कि पूरे के पूरे सेल्स इस्तेमाल ना हो, मतलब पूरे के पूरे चैनल्स इस्तेमाल ना हो. सो वो जो चैनल्स हैं वो किसी दूसरे यूजर को डेडिकेटेड किए जा सकते हैं. सो इसीलिए हम कह सकते हैं फॉर द एफिशिएंट यूटिलाइजेशन ऑफ रेडियो स्पेक्ट्रम, जो भी रेडियो स्पेक्ट्रम दिया गया है उसके प्रॉपर और एफिशिएंट यूटिलाइजेशन के लिए चैनल असाइनमेंट स्ट्रेटजी इस्तेमाल की जाती है. तो इसके कारण क्या होगा, हेंस व्हाट वी कैन डू, व्हाट आर द ऑब्जेक्टिव्स फॉर डूइंग दिस चैनल असाइनमेंट. सो द वेरी फर्स्ट ऑब्जेक्टिव इज टू इंक्रीज द कैपेसिटी. Increasing capacity, and second one is what? Minimizing interference. Okay, so ये दो चीज है जो कि हमें ध्यान में रखनी है, इसी पर बेस करके हम चैनल असाइनमेंट करेंगे. सो तो ये जो दो चैनल असाइनमेंट स्ट्रेटजी इस्तेमाल की जाती हैं, फिक्स्ड एंड डायनेमिक, जैसा कि नाम से भी पता चल रहा है. फिक्स्ड चैनल असाइनमेंट में क्या होगा, इच सेल इज एलोकेटेड अ प्रीडिटरमाइंड सेल. ओके, सो लेट अस मूव टू फर्दर पीपीटी. यस, तो फिक्स चैनल असाइनमेंट में हम क्या देख रहे हैं, फिक्स चैनल असाइनमेंट स्ट्रेटजी में वी हैव ईच चैनल इज एलोकेटेड विद प्री डिटरमाइंड सेट ऑफ वॉइस चैनल्स. ओके, हर एक चैनल को डिफरेंट और ऑलरेडी असाइन किया जा सकता है चैनल्स. सेकंड क्या है, एनी कॉल अटेम्प्ट विद इन दिस सेल कैन ओनली बी सर्व्ड बाय अनयूज्ड चैनल्स इन दैट पर्टिकुलर सेल. ओके, तो जो भी यहाँ पर अनयूज्ड चैनल होगा वही चैनल किसी यूजर को दिया जा सकता है फॉर सर्विंग दैट पर्पस. नेक्स्ट क्या है, इफ ऑल चैनल्स इन द कॉल आर ऑक्यूपाइड देन द कॉल इज ब्लॉक ऑब्वियसली. तो इस पर्टिकुलर स्ट्रेटजी में क्या है कि अगर चैनल्स अवेलेबल नहीं है तो कॉल ब्लॉक होगा. एंड इसका जो लिमिटेशन है वो क्या है कि यहाँ पर टू गेट रिड ऑफ ब्लॉकिंग मैनी स्ट्रेटजीज आर एडवोकेटेड इन विच बोरोइंग स्ट्रेटजी इज वन ऑफ देम. सो अभी यहाँ पर ऑलरेडी हमारे पास क्या है कि देर आर डिफरेंट टाइप ऑफ और देर आर चैनल्स अवेलेबल एंड चैनल्स आर डेडिकेटेड फॉर इटसेल्फ. सो जब भी कॉल अटेम्प्ट किया जाएगा और कोई चैनल अगर अवेलेबल नहीं होगा तो वो कॉल क्या होगा, ब्लॉक हो जाएगा, वो कॉल ब्लॉक हो जाएगा. सो इस कॉल के ब्लॉकिंग के लिए, ब्लॉकिंग से बचने के लिए जो तरीके अपनाए जाते हैं वो क्या है, बोरोइंग स्ट्रेटजी है. वो बोरोइंग स्ट्रेटजी क्या है, लेट अस सी फर्दर. ओके, सो व्हाट इज बोरोइंग स्ट्रेटजी. सो
as the name suggests, borrowing strategy means from the neighboring cells, the particular cell will borrow the channel. So अब वो channel borrow कब कर सकता है? वो channel तभी borrow कर सकता है जहां पर जबकि neighboring cell के पास channels available हो. So और ये availability की जानकारी कौन देगा? इस availability की जानकारी कौन देगा कि neighboring cell में जो channels है वो free है या नहीं, वो information देगा MSC, mobile switching center. Okay, so cells when own channels are occupied under supervision of MSC, who ensures that there will be no disruption or interference with the donor cell. So ये सारा management का जो काम है वो कौन करेगा? Switching center. ठीक है. So this is the borrowing strategy. Now next we have to see the dynamic channel assignment. So dynamic channel assignment, जैसा कि नाम से हमें पता चल रहा है that we have the channels are assigned dynamically. Dynamically means, so obviously there is a requirement of the MSC, क्योंकि MSC है जो कि जिसके पास सारा information होगा कि channels available है या नहीं, idle channel वहाँ है या नहीं. Okay, so voice channels are allocated to different cell permanently. Okay, यहाँ पर क्या होगा, जैसे पहले वाले केस में फिक्स्ड चैनल असाइनमेंट में क्या था कि जो वॉइस चैनल्स थे वो परमानेंटली सेल्स को डेडिकेट कर दिए गए थे, बट इन दिस केस वॉइस चैनल्स आर डेडिकेटेड और अलोकेटेड ऑन डिमांड. ऑन डिमांड मतलब अगर यूजर्स होंगे तो उस पर्टिकुलर सेल को चैनल प्रोवाइड किया जाएगा और नहीं होंगे तो नहीं प्रोवाइड किया जाएगा. ओके, सो अब ये डिपेंड करता है किसके ऊपर? एमएससी के ऊपर. व्हेन अ कॉल रिक्वेस्ट इज इनिशिएटेड द सर्विंग बेस स्टेशन रिक्वेस्ट अ चैनल फ्रॉम एमएससी. सो क्योंकि जो भी चैनल का जो भी इंफॉर्मेशन है दैट विल हैव विद एमएससी, सो एमएससी विल प्रोवाइड द चैनल टू द रिक्वेस्टेड सेल. नाउ आफ्टर फॉलोइंग द एल्गोरिदम, कोई भी एक एल्गोरिदम जो कि फॉलो करके स्विचेस एलोकेट किए जाते हैं, स्विच द एलोकेट द चैनल, so there should be some algorithm, and this by this strategy reduce likelihood of blocking, which increases the trunking capacity of the system as all the available channels are accessible to all the cells. All the cells matlab ek particular kisme ek particular cluster mein jo bhi cells diye hue hai us particular cell ke paas channel पहले से हो या ना हो. सो नाउ बेस्ड अपॉन द रिक्वायरमेंट द चैनल विल बी एलोकेटेड टू डिफरेंट सेल्स बेस्ड अपॉन द रिक्वायरमेंट. सो इन फिक्स चैनल असाइनमेंट एंड इन डायनेमिक चैनल असाइनमेंट यू कैन इजिली डिफरेंशिएट दैट इन फिक्स चैनल असाइनमेंट चैनल्स आर डेडिकेटेड फॉर द सेल on permanent basis, वो पहले से दिया गया रहता है, but in dynamic channel assignment वो on demand provide किया जाता है with consultation with MSC. Okay, now as there is the merit of dynamic channel, there are some demerits also. So let us see what are the demerit of using dynamic channel allocation. क्या हो सकता है dynamic channel allocation करने में जो लिमिटेशन आती है वो कहाँ आती है? क्योंकि अब अगर डायनेमिक चैनल एलोकेशन हो रहा है तो एमएससी शुड हैव द इंफॉर्मेशन ऑफ ऑल द चैनल्स. एमएससी के पास सारे चैनल्स का चैनल एलोकेशन का उनके आइडलनेस का सारा इंफॉर्मेशन, उनके रेडियो सिग्नल स्ट्रेंथ का इंफॉर्मेशन एमएससी के पास होना चाहिए. सो इसके कारण क्या होगा, एमएससी के ऊपर एक ओवरलोड होगा. ओवरलोड मतलब स्टोरेज. सो इट इंक्रीजेस द स्टोरेज एंड कंप्यूटेशनल लोड ऑन द सिस्टम ऑफ एमएससी. तो ये एक डिमेरिट है जो कि इस पर्टिकुलर एलोकेशन स्ट्रेटजी और असाइनमेंट स्ट्रेटजी में होगा, क्योंकि ऑब्वियसली देयर विल बी अ लार्ज अमाउंट ऑफ इंफॉर्मेशन दिस शुड बी स्टोर्ड विद इन द एमएससी. क्योंकि हम जानते हैं कि देयर आर न्यूमरस नंबर ऑफ लैक्स ऑफ यूजर्स
may be there, and the channel allocation for this case will, in this case will be cumbersome. Okay, so let us move further. Yes, now here we have discussed the channel assignment strategy. So two types of channel assignment strategies were used, the fixed and dynamic. But now what we have to see is the handoff strategy. Handoff strategy kehne ka kya matlab hai? Handoff means what? Kyunki handoff ka matlab kya hua ki ek control kisi ek ke paas hai aur wo handoff hokar kisi dusre ke paas jayega. So yahan par handoff ka matlab kya hai? Am I audible? Am I audible? Am I audible? Awaaz ja rahi meri? Awaaz ja rahi hai meri? हेलो यस आवाज आ रही मेरी अमृतेश ओके यस सर आ रही ओके ठीक है तो हैंड ऑफ स्ट्रेटजी में व्हाट वी हैव टू सी दैट देयर आर नंबर ऑफ व्हीकल्स और नंबर ऑफ मोबाइल यूजर्स आर मूविंग फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस सो देयर इज अ रिक्वायरमेंट ऑफ हैंड ऑफ So there are some of these strategies which are used. Here in this case, in the graph you can see here. Okay, I think it is. It has got. Okay, so in the first or in the upper graph, you can see that there is an improper situation, improper handoff situation. Improper handoff situation. में आप क्या देख रहे हो? That there is an improper handoff situation where आप यहाँ देख रहे हो there is level at point A जो भी signal का level है तो threshold मतलब क्या है आप यहाँ पर पहले तो देख रहे हो यहाँ पर एक cell one है और एक cell two है जहाँ पर एक base station one है और base station two है so here is a vehicle and vehicle is moving from region A to region B मतलब बेस स्टेशन वन से बेस स्टेशन टू के कंट्रोल में जाने वाला है सो जब ये जो व्हीकल है फ्रॉम ए टू बी जब मूव करेगा तो यहाँ पर कंट्रोल जो भी सिग्नल्स का कंट्रोल है बेस स्टेशन वन से बेस स्टेशन टू के पास ट्रांसफर होगा तो वी नीड अ हैंड ऑफ मतलब एक बेस स्टेशन से दूसरे बेस स्टेशन पर जब कंट्रोल जाएगा कंट्रोल कमांड जाएगा इन दैट केस सिग्नल का जो लेवल है एक पर्टिकुलर रेंज से नीचे नहीं जाना चाहिए सो वो पर्टिकुलर रेंज को हम लोग बोलते हैं थ्रेशोल्ड लेवल ओके एक थ्रेशोल्ड लेवल से सिग्नल का लेवल नीचे नहीं जाना चाहिए अगर उसके नीचे जाएगा तो कॉल विल बी ड्रॉप्ड ओके सो यहां पर जैसा कि फर्स्ट केस में देख रहे हैं हैंड ऑफ थ्रेशोल्ड का वैल्यू यहां पर है मतलब ये हैंड ऑफ थ्रेशोल्ड है ओके नाउ इस केस में देख रहे हैं क्या कि जो सिग्नल का लेवल है इस थ्रेशोल्ड से नीचे आ गया इस थ्रेशोल्ड से नीचे आ गया तो अब जो कॉल है वो ड्रॉप हो जाएगा मिनिमम एक्सेप्टेबल सिग्नल टू मेंटेन द कॉल वो ये रेंज था सो दिस वाज आल्सो नॉट मेंटेन्ड और सिग्नल का लेवल जो है उससे भी नीचे आ गया सो यहाँ पर क्या होगा कॉल विल बी टर्मिनेटेड ओके सो फॉर प्रॉपर हैंड ऑफ द थ्रेशोल्ड शुड बी मेंटेन्ड जैसा कि यहाँ पर देख रहे हैं सेकेंड पिक्चर बी में कि जो सिग्नल का लेवल है अप टू अ सर्टेन लेवल आता है और यहाँ के बाद जो वो दूसरे वाले बीटीएस पर कमांड मिल जाता है और अगेन उस थ्रेशोल्ड वैल्यू से सिग्नल ऊपर जाता है तब इस केस में कॉल ड्रॉप नहीं होता है सो कॉल प्रॉपरली ट्रांसफर टू बेस स्टेशन टू तो बेस स्टेशन वन से बेस स्टेशन टू पर सिग्नल ट्रांसमिट होने के लिए देयर शुड बी
सर्टेन लेवल विच शुड बी मेंटेन विच इज द थ्रेशोल्ड लेवल। तो अब यहाँ पर हैंड ऑफ स्ट्रेटेजी में तो हम ये देख रहे हैं ये ग्राफ, बट देर इज सम